This is Royal Clutch Arcade M87 wireless mechanical keyboard from MyKeys with super cool features। ये कीबोर्ड इतना ज्यादा कमाल का है कि ये गेमर की फर्स्ट चॉइस बन चुका है। इसमें आपको दो नॉब्स देखने को मिल जाते हैं। फर्स्ट नॉब की मदद से आप अपने कीबोर्ड को पूरी तरह से कंट्रोल कर सकते हो एंड सेकंड वाले नॉब की मदद से आप अपने वॉल्यूम को अप एंड डाउन, म्यूट एंड अनम्यूट कर सकते हो। भाई इसका लुक काफी ज्यादा प्रीमियम है। ये 20+ RGB कस्टमाइजेशन के साथ आता है विद सम एक्स्ट्रा कंट्रोल्स। 7500 mAh की बैटरी, 400 आवर्स लॉन्ग लास्टिंग बैकअप। इसको वायर और वायरलेसली दोनों तरह से यूज कर सकते हो। लिंक इन बायो, गो एंड चेक आउट एंड फॉलो फॉर मोर।